जय हिंद मु गुरुजी प्रफुल्ल वर्तमान सबुठ बड़ लाटेस्ट अपडेट अनुजाई गोटे लघुचाप न जाऊन आउ एक लघुचाप सृष्टि हो सारी उत्तर ओडिशा पश्चिमबंग उपकूल में जार प्रभाव में पुणी आसंता 2 दिन पर्यंत प्रबल वर्षा लगी रही जिला मानक प्रबल अति प्रबल अर्थात हेवी टू भेरी हेवी रेनफॉल होबार संभावना रही जो कि एसआरसी बा स्पेशल रिलीफ कमिशनर कार्यालय तरफ सबु जिलार जिलापाल मानक सतर्क सजग रहा परामर्श दी हठात बन्या बा फ्लाश फ्लड बा लैंडस्लाइड बा भूस्खलन होबार संभावना रही जो कि परिस्थिति को दृष्टि रखी आगुआ पदक्षेप निर्देश दी प्रबल अति प्रबल वर्षा कड़ा चेतावनी जारी कर पाखापाखि अधिकांश जिला को आज येलो वार्निंग जारी कर केतक जिले में हेवी टू भेरी हेवी रेनफॉल हो पारे कारण आउ एक लघुचाप सृष्टि हो सारी तो क्यों क्यों जिला मानक प्रबल वर्षा ढालिब क्यों क्यों जिला मानक पवनर बेग बेसी घूर्णिझड़ संभावना अच्छी फ्लाश फ्लड बा हठात बन्या परिस्थिति क्यों क्यों जिला मानक आसपे यह को तो जाना किंतु ता पूर्व लाइक बटन टी दबाई दिंतु नुआ कर चैनल को आसी चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखे आसुवा घंटी चिन्ह को दबाई ऑल उपर क्लिक कर दिंतु तो चलते डेरी नक आरंभ करवा बर्तमान जो बड़ अपडेट आसूँ आईएमडी पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तरफ और आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र भुवनेश्वर तरफ प्रथम जो लघुचापटी सृष्टि होता बर्तमान नॉर्थ उत्तर प्रदेश आड़ गसा सारी उत्तर आंध्र प्रदेश दे तेलंगाना मध्य यह क्रमशः आग को बढ़ुଛି किंतु एथि आउ एक बड़ सूचना आसूँ कि पूर्व आपण मानक जमी कही कि एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बा घूर्णिबल सृष्टि होती जहाँकि अधिक घनीभूत हो पारे आउ घनीभूत है परे ताहा एक लो प्रेशर एरिया रे परिणत हो पारे जदि यह एक लघुचाप परिणत हो आपण मानक आम तरफ अपडेट नहीं आसबि उत्तर ओडिशा गांगेय बंगोपसागर उपर एक लघुचाप केन्द्र सृष्टि होती अलरेडी विभिन्न न्यूज चैनल मानक आपण मैंने देखा पाते ये जो लघुचाप सृष्टि होती यार प्रभाव में मुख्यतः उपकूलवर्ती जिला मानक प्रबल वर्षा हेब किंतु सबुठारु अधिक वर्षा हेब नॉर्थ कोस्टल डिस्ट्रिक्ट मानक स्पेशली 4 टी 5 जिले में आज प्रबल अति प्रबल वर्षा हेब जो कि आसंता 2 दिन पर्यंत प्रबल वर्षा ढाल किंतु जानी रखु जो सब जिला मानक आज प्रबल वृष्टिपात हो सेगुड़िक है देवगढ़ कंधमाल झारसुगुड़ा ढेंकानाल सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी गजपति गंजाम कंधमाल कोरापुट रायगड़ा नवरंगपुर ये सब जिला मानक लो टू मॉडरेट रेनफॉल बा स्वल्परू मध्यम धरण वर्षा हेब मझे मझे हेवी रेनफॉल ता सहित लाइटनिंग थंडर स्टोर्म होबार संभावना रही किंतु जानिकी रखु क्यों क्यों जिला गुड़िक हेवी टू भेरी हेवी रेनफॉल बा प्रबल वर्षा हेब से सब जिला गुड़िक है सुंदरगढ़ केन्दुझर बालेश्वर मयूरभंज भद्रक यही 5टी जिला मानक भेरी हेवी रेनफॉल बा अति प्रबल वर्षा होबार संभावना अच्छी ता सहित केन्द्रापड़ा पुरी जगतसिंहपुर खोर्धा पर्यंत वर्षार परिमाण अधिक रहिबो समुद्र अधिक मात्रा अशांत रोचे स्पेशली उत्तर उपकूल समुद्र मत्स्यजीवी मानक समुद्र को जीवाई बारण कर मैंने पहाड़िया एरिया मानक रोते हठात बन्या परिस्थिति सृष्टि होबार संभावना रही कारण भूस्खलन हो पारे आउ वर्तमान केरल में कि अवस्था होती आपण मैंने न्यूज रे देखुथे से आपण मैंने निहाती अलर्ट थे संभावना बहुत कम अच्छे किंतु आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तरफ और ओडिशा सरकार तरफ एसआरसी कार्यालय तरफ सतर्कता अवलंबन करने सतर्क सूचना जारी कर आग को यही लघुचापटी आउ केते घनीभूत हो क्यों क्यों जिला मान को केते प्रभावित करुच्ची अपडेट आसिले इमिडिएट आपण पाखे खबर पहुँचीज से आपण मैंने चैनल सहित जड़ित हो रुहतु समस्त को शेयर करूँ। जय हिंद।